हेलो दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आप आईफ़ोन यूज करते हैं और आईफ़ोन में अगर आपको फ़ोन पे आवाज़ कम आ रही है, आप कोई फ़ोन आपको करता है आवाज़ कम सुनाई देती है, मतलब साउंड से रिलेटेड कोई भी आपको दिक्कत आ रही है, तो इस वीडियो को देखिए, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। मैं इस वीडियो में आपको 2 सेटिंग बताऊँगा, वो दोनों सेटिंग आपको बहुत काम आने वाली है। तो चलिए हम पहले चलते हैं फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको आ जाना है नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे और आपको एक ऑप्शन दिखेगा साउंड्स एंड हैप्टिक्स, उस पे आपको टैप कर देना है। तो चलिए हम कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए, ये जो साउंड का बटन है, वॉल्यूम का जो दिख रहा है आपको, ये देखिए कम हो रखा है। तो ये ऐसे ही आपके फ़ोन में भी हो गया होगा। अगर आपको आवाज़ कम आ रही है तो पहले तो इसको फुल कर देंगे हम यहाँ पे। ठीक है, फुल हो गया। अब हम चलेंगे वापस। पहला सेटिंग हो गया आपका कंप्लीट, ये आपको भी अपने फ़ोन में चेक कर लेना है। अब दूसरा जो क्या है, उसके लिए आपको आ जाना है नीचे और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिखता है फेस आईडी एंड पासकोड, तो इस पे आपको टैप कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना है, पासकोड। तो चलिए हम यहाँ पे डाल लेते हैं। हमारा जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है पासकोड के बाद। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे आ जाना है आपको स्क्रॉल करके और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है अटेंशन अवेयर फीचर्स। यहाँ पे देखिए ये ऑन हो रखा है, ये देखिए ये ऑन हो रखा है। तो हमें क्या करना है, इसको बंद करना है। तो हम यहाँ पे इसको इस तरीके से डिसेबल कर देंगे। ठीक है, पहले क्या था, ये इनेबल हो रखा था, ये देखिए पहले इस तरीके से था। अब हम इसे क्या किए हैं, इस तरीके से डिसेबल कर दिए हैं। इससे क्या होगा, आपका जो साउंड का इशू है आपके फ़ोन में, आईफोन में, वो सही हो जाएगा। इसके बाद भी नहीं होता है तो आपको क्या करना है, फ़ोन को एक बार आप रीसेट कर सकते हैं। उससे क्या होगा, आपका फ़ोन बिल्कुल नया हो जाएगा और अगर कोई इशू होगा तो वो सॉल्व हो जाएगा। चौथा ऑप्शन ये है कि आप इस फ़ोन को अपडेट करके रखें। अपडेट करके रखिएगा तो आपके फ़ोन में बग आने की दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद भी दोस्तों, अगर आपका सोल्यूशन नहीं होता है, आपके फ़ोन में आवाज़ की दिक्कत आ ही रही होती है, तो आप सर्विस सेंटर जाइए और प्रॉपर इसे चेकअप करवा लीजिए अपने फ़ोन को। तो वीडियो पसंद आई दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।